हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, प्रणाम, नमस्कार। मैं दिनेश रावत देवभूमि उत्तराखंड से आप लोगों का अपने नए ब्लॉग में हिमाचल की वादियों से स्वागत करता हूँ। बिकॉज़ मेरा आज का ब्लॉग हिमाचल की वादियों का है और ब्लॉग मेरा ख़ास होने वाला है, ख़ास इंटरेस्टेड ब्लॉग है। और देखो, प्रकृति की गोद में सेबों के बागान कैसे खिलखिला रहे हैं और मौसम देखिए, आहा, मौसम का तो नज़ारा ऐसा है कि जैसे बस कि मन कर रहा है यहीं बैठे रहे खुले आसमान के नीचे और एक टक देखते रहें, निहारते रहें और एंजॉय करें अपनी लाइफ के पलों को। तो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके नए ब्लॉग में। उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने फैमिली संग में तंदुरुस्त होंगे। आज का मेरा ब्लॉग हिमाचल की वादियों से सेब के बागानों का है और साथ साथ में हिमाचल के नज़ारों का भी है। तो देखिए ब्लॉग को और एंजॉय करें, एंटरटेन करें और मुझे भी अप्रिशिएट करें। और न्यू पर्सन प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कर लें और जिन जिन को सेब पसंद है कमेंट करें और कितने पसंद करते हैं आप सेब को ये भी बताएं। तो धन्यवाद दोस्तों ब्लॉग में बने रहने के लिए। तो बने रहें, जुड़े रहें। धन्यवाद।
तो दोस्तों ब्लॉग अच्छा लगा हुआ तो घंटी के सर में टन टन बजा देना और ऑल बेल नोटिफिकेशन को ओके कर देना। धन्यवाद, बाय बाय, नमस्कार।